अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है सब फ्रेंड्स अल्लाह पाक के फजल करम से ठीक ठाक और फिट फाट होंगे। दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे कि कॉलोनी में अगर एक मटकी में एक बच्चा हो और दूसरी मटकी में 5 या 6 बच्चे हों तो क्या करना चाहिए। देखें, अगर एक मटकी में 5 बच्चे हैं और एक मटकी में एक ही बच्चा है तो जो 5 बच्चे पालने वाली फीमेल है ना, वो बहुत परेशान होगी, इसी वजह से कि उनको बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी। और जो एंड पे छोटे जो बच्चे, एक या दो बच्चे होते हैं, वो बिल्कुल कमज़ोर रह जाते हैं क्योंकि उनको फीड नहीं मिल पाती इतनी। वो बड़े बच्चे होते हैं, वो फीड पहले ले लेते हैं आगे होके। तो आज हम एक मटकी मेरे पास है, मैं आपको दिखा भी देता हूँ। ये देखें, इस मटकी में एक ही बच्चा है। देखें, ये देखें काफ़ी बड़ा है। और दूसरी मटकी दिखाता हूँ आपको, उसमें ये अगली मटकी आपको दिखाता हूँ, उसमें माशाल्लाह से 5 बच्चे हैं। तो ये मुश्किल होगी उस मादी को जिसके 5 बच्चे हैं। ये देखें, फीमेल के 5 बच्चे हैं, आपको दिखा देते हैं। ये देखें, इसके 5 बच्चे हैं। तो ये मटकी उतार के इसके और उसके जो इसमें से इस मटकी में जो बड़े होंगे वो 2 बच्चे उधर डाल देते हैं, 3 इधर रह जाएंगे और 3 दूसरी मटकी में चले जाएंगे। तो ये लेवल बराबर हो जाएगा, ये भी आसानी से इनको फीड करवा सकेगी। और जो दूसरी मटकी है वो भी है, मैं आपको मटकी उतार देता हूँ, आपको दिखाता हूँ। और इनके सामने, बिल्कुल सामने इनके चेंज नहीं करना है। दोस्तों, ये मैंने दोनों मटकियाँ उतार ली हैं, देख ले आप। इसमें एक बच्चा है, देखें। और इस मटकी में माशाल्लाह से 5 बच्चे हैं। अब इनमें से जो इस मटकी से जो 2 बड़े बच्चे हैं वो इस मटकी में डाल देते हैं। इस मटकी वाले 2 बच्चे इधर डाल देते हैं, तकरीबन ये बराबर हो जाएगा। मैं आपको दिखा देता हूँ, ये देखें, ये एक बच्चा ये है। तो इसमें एक तो यही रहने देते हैं ना, इधर चल जा यार। ये बच्चा देखें काफ़ी माशाल्लाह बड़ा है, तकरीबन बराबर तो नहीं है, थोड़ा सा छोटा है, लेकिन ये इधर डाल देते हैं एक ये, और एक ये बड़ा बच्चा है। ये देखें, एक ये बड़ा बच्चा है, ये इधर डाल देते हैं। 3 बच्चे हो गए हैं, देखें बराबर बराबर। इसमें भी 3 है, ये देखें, और इसमें भी 3 है। ये जो छोटा बच्चा है ना, ये वाला, ये इसको फीड इतनी ज़्यादा नहीं मिलती, इस वजह से ये ना हो कि ये बिल्कुल छोटा रह जाए। इसी वजह से मैंने ये आपस में तकसीम कर दिया, इनका दोनों मटकियों को बराबर कर दिया है। तो दोस्तों, जब भी आपने करना है तो बर्ड के सामने नहीं करना, और थोड़ी देर बाद वो ख्याल भी रखना है। ये ना हो कि इसमें हमने रखे हैं, इस वाली जो फीमेल है, इस मटकी वाली फीमेल, वो इन बच्चों को, इन चिक्स को फीड ना करवाए। अगर फीड ना करवाए तो वापस कर दें, किसी और मटकी में बराबर कर लें। तो मेरे पास दूसरी मटकियाँ हैं, उनमें अंडे ही हैं, वो इसलिए इनमें ही बच्चे थे अभी, तो इसलिए मैंने चेंज किया है। ओके दोस्तों, आपको समझ आ गई होगी। जिन दोस्तों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, बराए मेहरबानी प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ लगे बेल आइकन पे लाजमी क्लिक करें, ताकि आपको हमारी हर नई वीडियो बआसानी मिल सके। ओके, दुआ में याद रखना। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। फ़ी अमानिल्लाह, अल्लाह हाफिज़।